ओम नमस्ते जी सभी को। आज हम चर्चा करेंगे सर्दी जुकाम की जो समस्या है। वो आज का मौसम है उसमें बहुत ज़्यादा समस्या आ रही है। तो हम आज उसके लिए हम कुछ घरेलू उपचार बताएंगे। तो उसमें हमने जैसे सर्दी जुकाम में किसी को तो नाक बहती है, किसी को आँखों में पानी आता है, किसी को टॉन्सिल हो जाते हैं, गला खराब हो जाता है। तो उसमें हमने क्या करना चाहिए, हमने अदरक और शहद मिला के लेना चाहिए। जैसे अदरक कूट के और उसका आधा चम्मच रस निकाल लिया और आधा चम्मच शहद मिला के और थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना करके वो लेना चाहिए। और इसमें इस दिक्कत में नाक में तेल भी डालना चाहिए, सरसों का तेल। 3-4 बूंद एक नाक में, 3-4 बूंद एक नाक में, पीछे की ओर ऐसे सिर करके और दोनों नाकों में तेल डालना है और लंबे सांस लेने हैं ऐसे। तो उससे भी हमारी समस्या का हल हो सकता है। और एक है इसमें, जैसे रात को हम सोते वक्त दूध लेते हैं तो दूध में थोड़ी सी हल्दी डालनी चाहिए, ज़्यादा हल्दी नहीं डालनी। ज़्यादा का मतलब कदे भैया कोई जैसे चम्मच भर के डाल ले ना, थोड़ी सी ऐसे चूटी में ली और डाल लिया। तो गुनगुना दूध और उसमें हल्दी डाल के भी हम ले सकते हैं। उससे भी हमारी जो ये जुकाम की समस्या है उसमें आराम मिलेगा। और रात को सोते समय दूध के साथ गुड़ भी ले सकते हैं, उससे भी आराम मिलेगा। तो लंबे लंबे सांस भस्त्रिका करेंगे, कपालभाति करेंगे और ये जो घरेलू नुस्खे बताए हैं ये करने हैं। और जैसे पॉइंट दबाने, जिनका गला खराब है उनको ये पॉइंट दबाना है। गले के लिए तो जैसे ये भी दबा दिया। और जैसे टॉन्सिल हो जाते हैं, टॉन्सिल के लिए यहाँ कुछ तेल वगैरह लगाया और ऐसे ऐसे दबाया, उससे भी तुरंत आराम मिलेगा। जिनका गला खराब है ऐसे दोनों हाथों का ऐसे मालिश करेंगे, ऐसे दबा के, पूरा दबा के। उससे हमारी समस्या जो गले की है उसमें आराम मिलेगा। और साथ में जैसे खांसी हो जाती है तो भी मतलब शहद, जो अदरक शहद बताया है, उससे आराम मिलेगा। तो पहले हम क्या करते थे, अब भी मतलब जो समस्या हो जाती है तो क्या करते हैं, भाई डॉक्टर के पास चले जाते हैं। भाई सर्दी जुकाम हो गया, हमारा घर में कोई इलाज नहीं है, हम तो डॉक्टर के पास ही जाएंगे। तो वो क्या कर देगा, टैबलेट दे देगा या इंजेक्शन लगा देगा। उससे हमारी बीमारी का इलाज नहीं होता, वो बीमारी को दबा देते हैं और फिर वो उभरेगा। जो खांसी जुकाम हमारे हुआ है वो एक बार तो दब जाता है उन दवाइयों से, वो फिर उभार लेगा। और वो बार बार ऐसे ही हम करते रहेंगे ना तो वो साइनस का रूप ले लेता है। फिर हमारे फेफड़ों में कफ जम जाता है, वो निकलता नहीं। तो उससे फिर साइनस का रूप ले लेता वो। तो हमारी समस्या फिर बढ़ती बढ़ती बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा हम दुखी होते चले जाते हैं। तो ऐसा हमने नहीं करना चाहिए। जब भी हम इस बीमारी के शिकार होते हैं तो हमने अपना घरेलू उपचार अपनाना चाहिए। जो मैंने बताया है वो आप करके देखोगे तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। ये हमने करके देखा अपने घर में, क्योंकि मैं तो बहुत ज़्यादा बीमार रहती थी। इस बीमारी की बहुत बड़ी समस्या थी मेरी। तो मैंने अपने घरेलू उपचार से, योग प्राणायाम से, तो ये मैंने अपना जो ये समस्या थी वो ठीक की है। तो आप भी ऐसे ही करोगे तो दुखी नहीं होगे और बड़ी बीमारी का शिकार नहीं होंगे। तो आसपास में भी जो हम बताते हैं तो उनको भी आराम मिला है। जो हमारी कक्षा में जो आते थे हमने उनको भी बताया था तो उनको भी आराम मिला था। तो आप भी अपनाएं और इस समस्या का हल पाएं। धन्यवाद।